तो आके भैया ये कौन सी नई डोर ले आए बर्गरी से तुम? भाई आमिर भाई ईगल है। मतलब ये रिसेंटली अपने स्टॉक में ऐड किया गया है। जो जल्दी से ओपन करके दिखा दीजिए ऑडियंस को। जबरदस्त देख सकते हैं। जैसे मैंने बताया बारीक और कड़ी। ये सुन लो बस। तो आप जान नशा में आओ। अंदर